इस हरी एस्ट्रे को देख के आप भी अपनी पुरानी एस्ट्रे फेंक देंगे। अगर आप भी बर्फ निकालने के लिए ट्रे को हाथ में पटकते हैं, नुकीले चम्मच लाके उसमें से बर्फ के क्यूब निकालने की कोशिश करते हैं और जब बर्फ निकालने के लिए ट्रे को मोड़ते हैं तो ट्रे ही टूट जाती है और बर्फ के क्यूब की बजाय प्लास्टिक के क्यूब निकल आते हैं, तब आपको जरूरत है इस स्पेशल सिलिकॉन आइस ट्रे की। यह आइस ट्रे बहुत ज्यादा फ्लेक्सिबल है कि मोड़ने से भी ना टूटे, फोड़ने से भी ना फूटे। बर्फ निकालने के लिए ना इसे मोड़ना है, बस दबा देना है, और ना इसे तोड़ना है, बस दबा देना है, बस निकल आएगी।